क्या आपने कभी सोचा कि हमें हिकअप्स यानी हिचकियाँ क्यों आती हैं? ये तब होता है जब हमारा एक मसल जिसे डायफ्राम कहते हैं अचानक कॉन्ट्रैक्ट करता है। इससे हमारी वॉइस बॉक्स बंद हो जाती है जो एक फनी सा साउंड प्ले करती है, हिक हिक। ये ज़्यादा खाने, कोल्ड ड्रिंक पीने और ज़्यादा हंसने से भी हो सकती है। डोंट वरी, क्योंकि हिकअप्स यानी हिचकियाँ खुद ही चंद मिनटों में ख़त्म हो जाती